नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सुनील जिंदल और आप देख रहे हैं फिटनेस। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्दियों में होने वाले रोगों के बारे में और साथ ही साथ उनसे आप कैसे बचाव कर सकते हैं। और हम बात करेंगे कि इस मौसम में आपको क्या खाना चाहिए और क्या क्या प्रिकॉशंस आपको लेने चाहिए। एक ही वीडियो में इतनी सारी बीमारियों को कवर करना मुश्किल हो जाएगा, तो आज की इस वीडियो में हम 4 बीमारियों को लेकर चलेंगे और साथ ही साथ उनके ट्रीटमेंट्स भी आपको बताते हुए चलेंगे। बाकी की बीमारियों को हम अपने अगले वीडियोस में कवर करेंगे। आप अगर चाहें तो इन ट्रीटमेंट्स को नोट भी कर सकते हैं ताकि आप आने वाले सर्दियों के मौसम में बीमारियों से बच सकें और इन ट्रीटमेंट्स का फायदा उठा सकें। तो हम इस वीडियो में इन 4 बीमारियों को कवर करेंगे। नंबर 1 सर दर्द, नंबर 2 खांसी, नंबर 3 पे है नज़ला या जुकाम और नंबर 4 पे है अस्थमा। तो दोस्तों, सबसे पहले सर दर्द के बारे में बात करें। दोस्तों, सर्दियों में अक्सर बहुत तेज सर दर्द होता है, तो उससे बचाव के लिए आपको 10-11 पत्ते तुलसी के लें, 10-11 दाने काली मिर्च के लें और 2 ग्राम अदरक लें। इन तीनों को थोड़ा सा कूटकर 1 गिलास पानी में उबालें। जब पानी आधा रह जाए तब इस काढ़े को आप सेवन करें। जितना गर्म हो सके आप पी पाए उतना गर्म पिए और सुबह खाली पेट में आपकी सर दर्द होने की समस्या जड़ से खत्म हो जाती है। यह ट्रीटमेंट करने के 1 घंटे बाद तक आपको स्नान नहीं करना है, आपको नहाना नहीं है। या फिर इसका एक तरीका और है, आप श्यामा तुलसी के कुछ पत्ते लेकर उनको सुखा लें, सुखाकर उनको पीस दें, उनका पाउडर बनाकर एक कांच की शीशी में रखें। उस पाउडर को नस्वार की तरह सूंघने पर भी आपको सर दर्द से छुटकारा मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं दूसरे रोग के बारे में, जो कि है खांसी। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में खांसी और गले की इन्फेक्शन आमतौर पर फैल जाती है, तो आज हम इसके बारे में भी बात करते हैं। इस वीडियो में हम खांसी को 2 रूपों में लेंगे, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। तो सबसे पहले बात करते हैं सूखी खांसी के बारे में। दोस्तों, सूखी खांसी होने पर अलसी के बीजों को आप भून लें, फिर उनको पीस कर उनका पाउडर बना लें और आधा चम्मच पाउडर शहद मिलाकर लें, जिससे आपको सूखी खांसी से राहत मिल जाएगी। अगर बलगम वाली खांसी है तो उसके लिए आप 2 ग्राम सौंठ, 1 ग्राम काली मिर्च और 10 ग्राम शहद सुबह शाम 2 टाइम लीजिए। 3 से 4 दिन में आपको बलगम वाली खांसी से भी राहत मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं तीसरी बीमारी के बारे में। तीसरी बीमारी है जुकाम या नज़ला। दोस्तों, जुकाम होने पर आप जायफल को पीसकर उसका चूरन बना लें और आधा चम्मच चूरन गुड़ के साथ दिन में 1 बार लें। या फिर आप सुबह शाम 30-30 दाने काली मिर्च के चबाकर ऊपर से दूध पी सकते हैं, जिससे कि आपको जुकाम और नज़ले की शिकायत नहीं रहेगी। अब हम बात करेंगे अपनी चौथी बीमारी यानी कि अस्थमा या दमे की बीमारी के बारे में। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में अक्सर अस्थमा के पेशेंट ज्यादा परेशान होते हैं, तो अस्थमा के लिए आपको 1 चम्मच सौंठ, 1 चम्मच काली मिर्च और 10 ग्राम गुड़ मिलाकर दिन में 3 बार लेना होगा। या फिर आप एक दूसरा तरीका भी अपना सकते हैं कि आप जौ को जलाकर उसकी भस्म बना लें। 5 ग्राम भस्म लेकर उसी में 5 ग्राम धागे वाली मिश्री या कुजा मिश्री का पाउडर मिक्स करें। फिर इसका सेवन दिन में सुबह शाम करें, जिससे आपको अस्थमा में राहत मिलेगी और आपकी बीमारी कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएगी। ये थी सर्दी के मौसम में होने वाली कुछ बीमारियां और उनके इलाज। आप हमसे हर बीमारी के लिए इलाज ले सकते हैं या हमसे सुझाव ले सकते हैं। आपको हमारे कॉन्टेक्ट नंबर्स, हमारी मेल आईडी, हमारी वेबसाइट, सारी डिटेल्स आपको हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। हमारी कोशिश रहेगी कि हम आपको रेगुलर वीडियोस दे पाएं, जिनसे कि आप अपनी बीमारियों में प्राकृतिक तौर पर आराम पा सके, अपना समय और पैसा दोनों बचा पाए और साथ ही अच्छे स्वास्थ्य का लाभ ले सके। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमसे जुड़े रह सकें और हमसे कांटेक्ट कर पाए, ताकि आप किसी भी समस्या के लिए हमसे सुझाव या इलाज ले पाए। तो दोस्तों, आज का वीडियो हम यहीं पर खत्म करते हैं। अगले वीडियो में हम आपके साथ और कई बीमारियां जो सर्दियों में होती हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे और साथ ही साथ उनके ट्रीटमेंट्स भी आपको बताते हुए। तो तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा।